أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم جلد چہارم حکایت نمبر 38 کمینہ صفت وزیر اور فرعون کے وزیر حامان کے کردار میں مشابہت۔ فرعون کئی مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی گفتگو سے نرم ہوا، لیکن اس کا وزیر پھر اس کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مد مقابل کر دیتا تھا، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کلام ایسا پرتاثیر تھا کہ اس کو سن کر پتھر سے بھی دودھ ٹپکنے لگتا۔ لیکن حامان کی طبیعت بہت کینہ جو تھی۔ فرعون جب حامان سے مشورہ کرتا تو وہ فرعون کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیروی سے روک دیتا۔ حامان بھڑکانے کے لیے کہتا کہ اب تک آپ شاہ مصر ہیں، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیروی کر کے اب ان کے غلام بن جائیں گے۔ اے مخاطب، تیری عقل سلیم تیری خواہش سے مغلوب ہے، جس طرح فرعون حامان سے مغلوب تھا۔ خواہش نفسانی مکاری سے اس نصیحت کو ٹال دیتی ہے اور عقل سے کہتی ہے کہ یہ بات بہتر نہیں ہے، اس پر فریفتہ نہ ہو۔ اس شاہ پر افسوس ہے جس کا وزیر حامان جیسا ہو، ان دونوں کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ وہ شاہ مبارک بات کے لائق ہے جس کا آصف جیسا وزیر ہو۔ جب بادشاہ بھی منصف ہو اور وزیر بھی بلا ہو تو نور بالائے نور ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اور ان کا وزیر آصف نور بالائے نور کے مستحق تھے۔ شاہ فرعون ہو اور وزیر حامان ہو تو بدبختی کے سوا کچھ نہیں ہے۔ ایسے شاہ کے لیے قیامت میں تاریکی بلائے تاریکی ہوگی، نہ وہاں عقل کام آئے گی اور نہ دولت۔ اگر کمینوں میں تجھے کوئی سعادت نظر آئے تو اسے میرا سلام کہہ دے۔ شاہ بے منزلہ روح کے اور وزیر بے منزلہ عقل کے ہے۔ اگر عقل خراب ہو جائے تو روح باقی نہیں رہتی۔ عقل جو فرشتے کی طرح ہے، اگر حروتی فطرت اختیار کر لے تو اس کے کارنامے خراب ہو جاتے ہیں۔ تو خواہش نفسانی کو وزیر نہ بنا، ورنہ تیری روح عبادت چھوڑ دے گی۔ انسان کی خواہش نفسانی حریص ہوتی ہے اور دنیاوی معاملات کی فکر کرتی ہے۔ عقل سلیم ہمیشہ آخرت کے معاملے کو سوچتی ہے، اس کی دونوں آنکھیں اپنے انجام پر نظر رکھتی ہیں۔ خواہ انسان میں خود بھی عقل ہو، لیکن عقل کامل کو ضرور شریک مشورہ کر لے۔ انسان کی اپنی عقل اور عقل کامل دونوں مل کر مصائب سے نجات دلا دیں گی۔ جلد چہارم حکایت نمبر 39 حضرت سلیمان علیہ السلام کی جگہ پر دیو کا بیٹھنا، ان علیہ السلام کے کاموں کی نقل اتارنا اور دونوں کا فرق ظاہر ہونا، اور دیو کا اپنے کو سلیمان علیہ السلام بن داؤد علیہ السلام کہنا۔ زخرنمی دیو نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگشتری چرا لی اور خود ان کی جگہ پر بیٹھ گیا۔ اس قصے کی حقیقت نہیں ہے، لیکن اس کے ذریعے انسان کو ایک ضروری پیغام دیا گیا ہے کہ وہ دیو حضرت سلیمان علیہ السلام کے ظاہر کار سے واقف تھا، لیکن حقیقت سے واقف نہ تھا۔ تو اس نے ظاہر کار کی نقل اتارنی شروع کر دی، لیکن ان تمام کاموں کا باطن شیطانی تھا۔ جب دیو نے حضرت سلیمان علیہ السلام ہونے کا دعویٰ کیا اور اپنا نام بھی سلیمان علیہ السلام رکھا تو لوگوں نے کہا، یہ سلیمان تو بے نور ہے، اور اس سلیمان اور اس سلیمان علیہ السلام میں بہت فرق ہے۔ ویسا ہی فرق جو دونوں حسن نامی وزیروں میں تھا۔ زخر کو جب شبہ ہوا کہ لوگ مجھ سے بد ظن ہو کر اصل سلیمان کی تلاش میں نہ لگ جائیں تو ان کو بہکانے کے لیے کہنے لگا، اللہ نے ایک شیطان بھی میری صورت پر پیدا کیا ہے، کبھی وہ آ کر کچھ کام کر دیتا ہے تو اس کی وجہ سے مجھ سے بدگمانی نہ کرنا۔ وہ تو ایسی باتیں کر رہا تھا، لیکن نیک لوگوں پر اس کی اصلیت کا عکس پڑ رہا تھا۔ نیک لوگوں کے ساتھ مکر کرنا آسان نہیں ہوتا۔ جو لوگ آخرت کی دولت کے مالک ہیں، ان کی عقلوں پر کوئی جادو مکاری اور فریب پردہ نہیں ڈال سکتا۔ نیک لوگ اس کی باتوں کا اعتبار نہیں کرتے تھے اور اسے بتاتے تھے کہ اگرچہ حضرت سلیمان علیہ السلام سلطنت سے معزول ہیں، لیکن ان کی پیشانی میں نور نبوت ہے۔ ان لوگوں نے دل میں یہ بھی کہا کہ اگرچہ تو نے انگوٹھی چرا لی ہے اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے تخت پر قبضہ کر لیا ہے، لیکن تو دوزخ کا زمہریری حصہ ہے۔ اگر ہم غفلت سے بھی اس کے سامنے اپنی پیشانی رکھیں گے تو غیبی پنجہ ہمیں روک دے گا کہ خبردار،
उस बदबخت के आगे सजदा ना कर। अगर मैं इस बात की तशरीह करूं कि अल्लाह ताला शयातीन को क्यों मौके अनायत करता है और उनको डील देने में क्या इसरार हैं, तो गैरत खुदाबंदी मुझे रोकती है किनायत करो कि मैं किसी दूसरी जगह उसकी शरा करूं। शैतान अपना अच्छा नाम रखकर अक्सर लोगों को धोखा देता है। इंसान को चाहिए कि मुकद्दस सूरत और बड़े नाम और इल्काब से धोखा ना खाए, बल्कि बातनी और साफ देखे। इंसान को उसके अखलाक और उसके कारनामों से पहचान, महज सूरत और बड़े नाम से धोखा ना खा। जिल्द 4 हिकायत नंबर 40। मुकम्मल हो जाने के बाद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का हर रोज मस्जिद में इबादत के लिए आना, लोगों की रहनुमाई करना और मस्जिद में उगी बूटियों का उनसे बातें करना। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम हर सुबह मस्जिद अक्सा में जाते और वहां कोई नई बूटी उगी हुई देखते तो उससे उसका नफा और नुकसान दरियाफ्त फरमाते। वो बूटी अपना नाम और खवास व अफाल उन्हें बता देती, फिर वो उन बूटियों के खवास व फवायद तबीब हजरात को बता देते और इस तरह वो जिस्मानी बीमारियों के इलाज करने लगे। गर्ज बताने की वजह यह है कि सब उलूम की इब्तिदा वही के जरिए हुई है। हदीस में है कि एक नबी लकीर खींचते थे जिससे आइंदा के वाकयात मालूम हो जाते थे। बस जिस आलम की लकीर उन अंबिया अलैहिस्सलाम की लकीर के मुताबिक होती है वो दुरुस्त है और जिसकी मुखालिफ होती है वो गलत है। आम अकल इंसानी में सीखने की सलाहियत है और साहिब वही उसको सिखा देता है। बाद में उलमा और हुकमा ने अपनी अकल और तजुर्बे से उलूम में इजाफे किए हैं। कोई फनो हुनर या दस्तकारी बगैर उस्ताद के नहीं सीखी जा सकती। अकल अगरचे मोशगाफियां करती है लेकिन उस्ताद के बगैर कोई हुनर नहीं सीखा जा सकता। जिल्द 4 हिकायत नंबर 41। काबिल का कब्र खोदने का फन कव्वे से सीखना। कब्र खोदना अगरचे मामूली फन है लेकिन अगर इसकी समझ काबिल में होती तो वो क्यों हबील की लाश को सर पर उठाए फिरता। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल ने अपने भाई हबील को कत्ल कर दिया। वो उसकी लाश सर पर उठाए फिरता था कि उसका क्या करे। उसने देखा कि एक कव्वा दूसरे मुर्दा कव्वे को लाया और उसने जमीन खोदकर उसको दफन किया तो उस कव्वे से काबिल को कब्र खोदने का हुनर आया। आ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अकल कामिल थी। कुरान में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमाया गया है वमा जागरुल बसरु वमा तगा, यानी आ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह ना कज हुई और ना उसने सरकशी की। जो अकल सही काम करती है वो खासाने खुदा का नूर है जो उनको अता कर दिया गया है। तेरा नफ्स भी चालाकी में कव्वा है, उसके पीछे ना लग वरना वो तुझे गोरस्तान पहुंचा देगा। दिल चूंकि इसरार का मरकज है उसके पीछे चल। तेरा दिल मस्जिद अक्सा की तरह है और उसके ख्यालात वो बूटियां हैं जो मस्जिद अक्सा में उगती थी। जिस तरह हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम उनसे इल्म हासिल करते थे तो अपने ख्यालात से दिल का इल्म हासिल करता रहे। जिस तरह के ख्यालात पैदा होंगे उनसे अपने कल्ब की हालत का अंदाजा निकाले। जमीन की अच्छाई या बुराई का मयार उसकी पैदावार है। जो जमीन गन्ना उगाए वो बेहतर है और जो नरकल उगाए वो खराब है। ख्यालात दिल की जमीन की पैदावार है, उनसे दिल की अच्छाई या बुराई मालूम हो जाएगी। अगर मजलिस में सुखन फहम होते हैं तो कहने वाले का दिल खुलता है, अगर सामईन ना फहम हो तो नुक्ते फरार इख्तियार कर लेते हैं। जब सुनने वाले में अहलियत ना हो तो खामोशी बेहतर है। असरार व हुक्म ना अहलों को नहीं सुनाए जाते। सुनने वालों का जज्बा मजामीन की कशिश का सबब होता है और उनका जज्बा भी सादिक होना चाहिए। जिस तरह चीजों में जाहिरी कशिश होती है उसी तरह एक पोशीदा कशिश है जो कभी सीधा चलाती है और कभी टेढ़ा, और इंसान बंधा हुआ है लेकिन ना बंदिश नजर आती है और ना खींचने वाला। इंसान की मिसाल एक अंधे ऊंट की सी है जिसकी मुहार दूसरे के कब्जे में होती है। इंसान को हमेशा खींचने वाले की तरफ ध्यान देना चाहिए। अगर इंसान का गैर महसूस खींचने वाला जाहिर हो जाए तो दुनिया धोखे का घर न रहे। काफिर को गुमराही की तरफ खींचने वाला रूह से आप कुत्ता शैतान है। अगर उसे ये मालूम होता तो वो कब उसके पीछे जाता। गाय अगर कसाई की हकीकत से वाकिफ हो जाए तो कभी भी उसके पीछे उसकी दुकान तक न जाए, ना उसके हाथ से चारा खाए, ना उसको दूध पिलाए,
अगर मजबूरी में कसाई के हाथ की घास खाती तो वो कभी हजम ना होती। बस दुनिया का कारोबार इस गफलत की वजह से चल रहा है, वरना दुनिया की दौलत का खुलासा भाग दौड़ और मारपीट के सिवा कुछ नहीं है। आदमी जिस काम में मेहनत और कोशिश से लगता है, खुदा उसके ऐब उससे मख्फी रखता है, तब ही वो लगा रहता है। ये बात सिर्फ काम में ही नहीं है, बल्कि फिक्र और ख्याल में भी है। अगर ख्याल का ऐब जाहिर हो जाए तो आदमी उससे कोसों भागे। जिस हालत और कैफियत में इंसान आखिर में शर्मिंदा होगा, अगर इब्तदान उसकी कैफियत मालूम हो जाए तो उसमें कभी ना लगे। कज़ाए खुदाबंदी का तकाजा यही है कि काम और ख्याल की बुराई इंसान पर जाहिर ना हो, वरना कज़ा के मुताबिक काम ना हो सकेगा। एक तो ये काम मुकद्दर में था, फिर ये परेशानी एक दूसरी कज़ाए खुदाबंदी है। गुनाह पर शर्मिंदा होना मुफीद है, लेकिन अमाले सालेह में लग जाना ज्यादा मुफीद है। अगर इंसान गुनाहों पर शर्मिंदगी में फंस कर रह गया तो अंजाम कार उस शर्मिंदगी से उसको और शर्मिंदगी होगी। अगर इंसान गुनाहों पर शर्मिंदगी ही कोई अपना शेवा बना लेगा तो नतीजा ये होगा कि आधी उम्र तो कामों की परेशानी में गुजरेगी और आधी शर्मिंदगी में। कोई नेक अमल तो हाथ ना आया। पशेमानी की आदत छोड़कर इंसान को अच्छे अमल, अच्छी सोहबत इख्तियार करनी चाहिए। अगर ऐसा है कि तेरे पास कोई नेक काम मौजूद ही नहीं है, इसलिए तू बुरे काम की शर्मिंदगी में वक्त गुजार रहा है, तो फिर ये बता कि तू शर्मिंदा किस काम के छूटने पर हो रहा है। अगर तुझे नेक रास्ता मालूम है तो उस पर चल, और अगर तुझे नेक रास्ता मालूम ही नहीं है तो तूने ये कैसे समझा कि तू गलत रास्ते पर था। जो शख्स बदी को नहीं समझता है वो नेकी को नहीं समझ सकेगा, इसलिए कि एक चीज को उसकी जिद ही से जाना जा सकता है। हमारी नसीहत है कि शर्मिंदगी खत्म करके अमल शुरू कर। अगर तू ये कहे कि शर्मिंदगी खत्म करने से मैं आजिज हूं, तो ऐसा इज्जत तो गुनाह छोड़ने पर भी था, लिहाजा तेरा गुनाह इस्तिरारी हुआ और इस्तिरारी फेल पर शर्मिंदगी लोगो बात है। तेरी आज से कजाए खुदाबंदी से इख्तियार के सलब हो जाने की वजह से नहीं है। इंसान का इज्जत कुदरत सलब हो जाने की वजह से नहीं होता। इंसान की हर तमन्ना इस बिना पर है कि उस तमन्ना का ऐब उससे पोशीदा है। अगर उस आरजू का ऐब जाहिर हो जाए तो फिर इंसान खींचने से भी उधर ना जाए। जिस काम से इंसान को नफरत होती है उसकी वजह यही है कि उसका ऐब इंसान पर जाहिर हो जाता है। दुआ किया करो कि ए अल्लाह, बुरे कामों के ऐब को हमसे मख्फी न रख और नेक काम में कोई ऐब रू नुमाना कर। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी आदत के मुताबिक सुबह सादिक के बाद मस्जिद अक्सा जाते थे और नई बूटी तलाश करते थे ताकि उससे उसके फवायद और मुजर्रात मालूम कर लें। सूफी भी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरह अपने दिल की मुसफ़ा आंखों से मुआरिफ का राज मालूम कर लेता है। जिल्द चारुम, हिकायत नंबर 42। उस सूफी का किस्सा जो मुराकबा में था, उसके दोस्तों का सवाल और उसका जवाब। एक सूफी ने बाग में मुशाहिदा के लिए अपना सर जानों पर रखा हुआ था, यानी मुराकबे में था। एक नामहरम ने उसे सोता हुआ समझा और उसे कहा कि क्यों सोता है, जबकि कुरान में है कि पस तुम देखो अल्लाह की रहमत, यानी बारिश के आसार, निबातात को वो किस तरह जमीन को जिंदा कर देता है उसके मुर्दा हो जाने के बाद। उस सूफी ने कहा, ऐ अहमक, दरअसल रहमत के आसार दिल के आसार हैं जिनका मुराकबा में मुशाहिदा होता है, और ये दुनिया के बागो बहार दिल की निशानियों के निशानात हैं, और जिस तरह इन निशानात का नक्श इस नहर में नजर आ रहा है जो बाग में रवा है, उसी तरह ये बागो बहार दिल के आसार का अक्स है जो पानी में नजर आता है। वो असल नहीं होता बल्कि सिर्फ अक्स होता है। कायनात की हर चीज किसी सिफत खुदाबंदी का मजहर है और कल्ब इंसानी तमाम सिफात का मजहर है, लिहाजा असल वो आसार हैं जो दिल में नुमाया होते हैं, और ये कायनात इससे दर्जाए दोइम की चीज है, लिहाजा ये उसका अक्स है जैसा कि उसका अक्स पानी में पड़ता है। इस दुनिया को दो क्या का घर इसलिए फरमाया गया है कि ये कायनात दिल के आसार का अक्स है। जो लोग धोखे में पड़े हुए हैं वो इसी कायनात को असल और जन्नत कदा समझे हुए हैं और दिल की बागो बहार से भागते हैं और इसके अक्स के हसूल पर शेखी बिगाड़ते हैं
जब इस ख्वाब गफलत से बेदार होंगे तो असल हकीकत नजर आ जाएगी, लेकिन उस वक्त कोई फायदा ना होगा। उस वक्त ये लोग कब्रिस्तान में होंगे और दारुल अमल से जा चुके होंगे, तो सिवाय आहें भरने के कुछ हासिल ना होगा। जिस शख्स ने मौत से पहले फना हासिल कर ली और असल बागों का राज पा लिया, वो काबिले मुबारकबाद है। जिल्द 4 हिकायत नंबर 43 मस्जिद अक्सा के किनारे खरोब उगने का किस्सा। एक रोज आदत के मुताबिक हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम मस्जिद में आए तो एक कोशे में नई बूटी उगी हुई देखी जो बहुत ही सरसब्ज और शादाब थी। बूटी ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को सलाम किया और उसकी खुशनुमाई से हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तबीयत शगुफ्ता हुई। उन्होंने पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? उसने जवाब दिया, मेरा नाम खर्रोब है और जहाँ मैं उगती हूँ वो जगह वीरान हो जाती है। मैं मकान की बर्बादी की अलामत हूँ। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम समझ गए कि उनकी वफात का वक्त करीब आ गया है, क्योंकि उनकी जिंदगी में इस मस्जिद की बर्बादी नहीं हो सकती थी। जिस दिल का जिस्म नमाजी हो वो दिल मस्जिद है, और बुरी सोबत उसके लिए खर्रोब की बूटी है। जब किसी बुरे दोस्त की मोहब्बत दिल में उगे तो मस्जिद दिल बर्बाद हो जाएगी और तू तबाह हो जाएगा। सालिक के दिल की खर्रोब उसके दिल का टेढ़ापन है जो उसे मुर्शद से दूर कर देती है। शेख के सामने अपने आप को नादान और मुजरिम समझ ताकि वो तुम्हारी इसलाह करने में दरेग ना करे। जब तू अपने जहल और खता का इकरार करेगा तो शेख तुझे तालीम देगा। याद रखो, जहालत के इकरार की जिल्लत जो वाकई है, जहालत के फख्र से बहुत बेहतर है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फौरन इतराफ कर लिया था। शैतान की तरह उज्र और बहाने ना बनाए, शैतान ने अपनी खता के सिलसिले में अल्लाह से बहस शुरू कर दी थी। उसने गुनाह पर जबर को बहाना बनाया और कहा, तूने मुझे गुमराह किया है, और अपने इख्तियार से कदा नजर कर लिया। इंसान गुनाह खुशी से करता है तो उस खुशी के होते हुए जबर का उज्र कैसे दुरुस्त हुआ? गुनाहों की तरफ रक्स करते हुए जाने के साथ जबर और इकराह कहाँ जमा हो सकता है? नसीहत करने वालों के साथ तू ज्यादा लड़ाई करता है तो गुनाह के हाथों मजबूर कैसे हो गया? नफसानी ख्वाहिशात को पूरा करने में तू बा इख्तियार बनता है और बतकाजाए अकल नेक काम करने में अपनी मजबूरी जाहिर करता है। हर नेक बख्त खूब समझता है गुनाह करके चलाकी से उसका उज्र पेश करना शैतानी काम है, और इश्क मोहब्बत जिसका तकाजा अतात है आदम अलैहिस्सलाम का काम है। इस तरह की चलाकी समंदर को तैर कर पार करना है जिसका अंजाम हलाकत है। अल्लाह के रास्ते में चलाकी से कामयाबी नामुमकिन है। इस मामले में शैतान ने किबरों की ना इख्तियार किया, मारा गया। चलाकी छोड़कर इश्क की हैरानी इख्तियार करनी चाहिए, तब मुशाहिदा हासिल होगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पर अपनी अकल कुर्बान कर दे और उनके बताए हुए रास्ते पर खुदा के भरोसा पर चल पड़। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के नाफरमान बेटे ने तूफान के वक्त हजरत नूह अलैहिस्सलाम के साथ कश्ती पर सवार होने से इनकार कर दिया, तो इश्क की कश्ती से इनकार किन्हानी काम है। उसने कहा था कि मैं पहाड़ पर ठिकाना बना लूंगा जो मुझे बचा लेगा। उसने ये भी कहा कि मैं हजरत नूह अलैहिस्सलाम का एहसान ना लूंगा। किनान से पूछो कि खुदा जिस जात की हम्द व सना करता है तू उसका एहसान लेने से गुरेज क्यों करता है? जबकि वो अल्लाह के महबूब हैं तो उनका एहसान हमारी जानों को बर्दाश्त करना चाहिए। काश उस बदबख्त को तैरना ना आता तो वो जरूर हजरत नूह अलैहिस्सलाम के जरिए निजात का तालिब बन जाता। बच्चे को चूंकि हीले और तदबीरें नहीं आती, वो हर मुसीबत के वक्त माँ की पनाह पकड़ता है। वो किनान रस्मी उलूम से महरूम होता तो अकली तदबीरें छोड़कर किसी बाखुदा से इलाहमी उलूम सीख लेता। वहबी उलूम के आगे किताबी उलूम हेच है। वहबी उलूम और रस्मी उलूम में वही फर्क है जो तयम्मुम और वुजू में है। वुजू पर अगर कुदरत है तो तयम्मुम बेकार है। शेख और वली के आगे अपने आप को नादान बना ले तो रस्मी उलूम की हमाकत से निजात मिल जाएगी। हदीस है, जन्नती बोले वाले हैं। अबला से मुराद वो शख्स है जो इश्क खुदावद्दी में गाफिल और दुनिया से बेखबर है। नादान से वो नादान मुराद नहीं जिसमें मस्खरापन हो, ना वो मुराद है जो अपनी नादानी से दुनिया जमा करने का शौकीन हो। नादान से वो मुराद है जो इश्क खुदावद्दी में मकाम हैरत में हो और उसके गले में अल्लाह के इश्क का ताउक हो, इस तरह इश्क इलाही में मदहोश हो
जिस तरह मिस्र की औरतों ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के इश्क में किया था। उन्होंने महवियत में अपने हाथ काट लिए थे और उनको सिर्फ रुख यूसुफ का होश था। अकलें अल्लाह का बेहतरीन अतिया हैं, तो उसकी राह में ही सर्फ होनी चाहिए। जो अकलमंद हैं वो अपनी अकलों को अल्लाह की जात और सिफात के समझने में सर्फ करते हैं, लेकिन बेवकूफ़ लोग दुनिया के कामों में अकल का इस्तेमाल करते हैं। अगर महवियत की बिना पर अकल ना रहे तो फिर इंसान का हर हर रोंगटा अकल बन जाता है। दुनियावी अमूर में अकल सोजी है और आखिरत के मामले में गौर करने से अकल बागो बहार बनती है। जब अकल की पैदावार के बागो जंगल की तरफ रुख करोगे तो उस जंगल से दीन के नुक्ते सुनोगे और तुम्हारी अकल तरोताजा रहेगी। इस राह इश्क में अपनी शान व शौकत को तर्क करके शेख के ताबिया बन जाओ। जो शेख की तबाह नहीं करेगा उसमें ऐब ही ऐब होंगे और वो पाक रूहों को जख्मी करेगा। ऐसे शख्स की जिंदगी से मौत बेहतर है ताकि रूह को ऐसे नापाक जिस्म से निजात मिल जाए। दीवाने से हथियार छीन लेना अदल और नेकी है। अगर दीवाने के हाथ में तलवार रहेगी तो वो बहुत नुकसान पहुंचाएगा। ना अहल के हाथ में इल्म माल और मर्तबा ऐसा ही तबाहकुन है जैसे डाकू के हाथ में तलवार। बदअसल इंसान हर चीज का गलत इस्तेमाल करेगा। जहाद को इसीलिए जायज करार दिया गया है कि दुनिया के दीवानों की ताकत को खत्म कर दिया जाए ताकि लोग तबाह और गुमराह ना हो सके। जान और तन को जुदा करना गोया उनके हाथ से तलवार छीन लेना है। जब तक बुरे आदमी के हाथ में जराए न थे उसके अयूब छुपे हुए थे। वसाइल का बुरे हाथ में आ जाना गोया सांप का सुराख में से निकल पड़ना है। जब नादान और जाहिल शाह बन जाए तो उसके करिंदे सांप और बिच्छू बनकर लोगों को काटते हैं। खुद ये शाह भी तबाह होता है और दूसरों को भी तबाह और रुस्वा करता है। नाहल बादशाह बुखल करेगा और किसी को कुछ नहीं देगा, और अगर देगा तो ना अहलों और गैर मुस्तहकों को देगा। जलीलों को बाइज्जत बनाएगा और इज्जत वालों को जलील करेगा। वो उसको इज्जत और रुतबा और मनसिब समझता है हालांकि वो उसके लिए कुआं है। समझो कि वो मर्तबा कुएं में गिर गया। उसको खुद सलीका ना था तो दूसरों को क्या सलीका सिखाएगा। जिस तरह जाहिल बादशाह के हाथों मुल्क तबाह होता है, इसी तरह मरदूद शेख के हाथों दीन बर्बाद होता है। वो खुद राह तरीकत से नवाकिफ है तो उसके मुरीद तो बर्बाद ही होंगे। वो मुरीदों से कहता है कि आओ तुम्हें मुशाहिदाए हक करा दूं, हालांकि उसने खुद भी मुशाहिदा तो दरकनार परछाइयां भी नहीं देखी। जिल्द चारुम हिकायत नंबर 44। आयत शरीफ या अय्युहल मुजम्मिल की तफसीर। रवायात में बयान किया गया है कि जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गारे हिरा में पहली वही आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कांप गए और घबरा कर चादर ओढ़ कर लेट गए। बाज में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश की नाफरमानी से तंग आकर और रंजीदा होकर चादर ओढ़ कर लेटे थे। मौलाना रूम रहमतुल्लाह ताला अलैह दूसरी वजह को दुरुस्त तस्लीम करते हुए फरमाते हैं कि ना अहलों की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रूपोशी अख्तियार कर ली थी, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुजम्मिल यानी कमली ओढ़ने वाला कहा गया। फरमाया गया है कि अगर तुम रूपोशी अख्तियार करोगे तो लोग गुमराही में मुबतला रहेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को नमाज में कयाम किया करें क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक शमा की मानिंद है और शमा का काम रात को खड़ा रहना होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर हदायत से आलिम रोशन होगा, वरना रूह जो कि शेर है वो नफ्स से जो कि खरगोश की तरह है मगलूब रहेगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए कश्तीबान की तरह है और रहनुमाई वही कर सकता है जो साहबे अकल हो, खसूसन दरियाई रास्ते की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठिए क्योंकि हर तरफ शैतानी दौर दौरा है। इस वक्त इल्म दुनिया का फैजान पहुंचाने वाले आलिम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हैं। रूहुल्लाह हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कौम से रूपोश होकर आसमानों पर पहुंच गए हैं। मखलूक खुदा के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आफताब हदायत हैं। आपके लिए खलवत और लोगों से जुदाई मुनासिब नहीं है। चांद आसमान पर अपनी सैर जारी रखता है और कुत्तों के भौंकने से अपनी रफ्तार नहीं छोड़ता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखालिफ कुत्तों की तरह हैं।
उनके भौंकने से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना तर्ज अमल तब्दील ना करें। कुरान पाक में हुक्म है कि कुरान पढ़ा जाता हो तो खामोश होकर सुनो, लेकिन ये कुत्ते इस हुक्म से बेबहरा है और भौंक के चले जा रहे हैं। ये आलम बीमार है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी शफा है। मखलूक अंधी है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके रहनुमा हैं। मुखालिफों की वजह से अपना काम न छोड़ें। हदीस शरीफ में है कि जिसने अंधे की 40 कदम तक रहनुमाई की उसके अगले पिछले गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस अंधी मखलूक की क़यादत कीजिए, उनको कतार दर कतार खींच कर ले जाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी आखिरुज़्ज़मा हैं, उनके शोक को खुशी में तब्दील कर दीजिए। जो लोग शकूक व शुबहात में मुब्तिला हैं उनको उससे निकाल कर यकीन की मंजिल में पहुंचा दीजिए। जो लोग आपके खिलाफ मकर और तदबीर कर रहे हैं उनको मैं हलाक कर दूंगा, जो अंधे हैं उनको और अंधा बना दूंगा और ऐसी तदबीर करूंगा कि वो जहर को शक्कर समझकर खा जाएं। इन मुखालिफों की अकलें और तदबीरें मेरी अकल और तदब्बुर से बड़ी हुई नहीं हैं। इनका वजूद मेरे सामने ऐसे ही है जैसे एक नर हाथी के मुकाबले में कंबल का झोंपड़ा। कयामत में जब इसराफील अलैहिस्सलाम सूअर फोंकेंगे, मुर्दे उठ खड़े होंगे, तुम यहां अपना सूअर फोंको और नबूवत का ऐलान कर दो और मुर्दा दिलों को हयात अब्दी अता कर दो। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं और कयामत मिले जुले भेजे गए हैं। जिस तरह कयामत हक और बातिल में तफरीक करती है, मैं भी हक को बातिल में तफरीक करता हूँ। जिस तरह कयामत में मुर्दे जिंदा होंगे, इसी तरह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत से मुर्दा दिलों को जिंदगी हासिल होगी, और ऐसा ही हुआ। अगर इन मुआरिफ के सुनने की अहलियत नहीं है तो फिर इनके बयान से खामोशी बेहतर है। अगर कोई नादानी से दुआ करता है और उसकी दुआ नाकाबले कबूल होती है तो सुकूत इख्तियार कर लिया जाता है। मुकाम का तकाजा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कारनामों की तफसील बयान की जाए कि कमली से उठकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, लेकिन वक्त में गुंजाइश नहीं है। इन कारनामों की तफसील बयान करने के लिए तो उम्र जावदा भी नाकाफी है। बेहतरीन नेजाबाज से भी अगर ये कहा जाए कि वो गड़े में घुसकर नेजाबाजी करे तो वो भी जलील हो जाएगा और सही बाजी न कर सकेगा, क्योंकि इस काम के लिए वसी मैदान दरकार है। तो मारिफ का बयान तंगे वक्त में और वो भी अवाम के सामने, उसकी भी यही सूरत है। पहले कहा था कि अहमकों का जवाब खामोशी है, तो इतराज हुआ कि इन मारिफ को बयान करने में इस कदर तवील तकरीरें क्यों हो रही हैं। तो इसका जवाब यह है कि मैं अल्लाह की रहमत से मजबूर हूं, क्योंकि उसकी रहमत की मौजे करम अच्छी जमीन और शोर जमीन सबको पहुंचती है। जिल्द 4 हिकायत नंबर 45। जवाब ना देना भी एक जवाब है। अहमक के सवाल का जवाब खामोशी है कि तशरीह। किसी बादशाह का एक गुलाम बेवकूफ और शहवत परस्त था। अपने आका की मामूली खिदमत भी अंजाम न देता था और आका का बदखा था और अपनी इस आदत को अच्छा समझता था। बादशाह ने उसकी तनहा कम कर दी। वो कम अकल और लालची था, इसलिए सरकशी करने लगा। अगर वो अकलमंद होता तो अपना जायजा लेता और खता की माफी चाहता और खता मुआफ हो जाती। उस गुलाम की मिसाल उस गधे की सी है कि जिसकी एक टांग बंधी हुई हो तो फिर भी शरारत करे तो उसका दूसरा पांव भी बांध दिया जाए। दोनों पांव बंधे होने पर कहता है कि मेरा एक पांव बांधना ही काफी था, और ये नहीं समझता कि दोनों पांव बांधना खुद उसके अपने कमीना बन की वजह से हुआ। यानी अगर वह समझता कि मेरा एक पांव भी मेरी शरारत की वजह से ही बंधा है तो वह शरारत को तर्क कर देता और पहला पांव भी खुल जाता। अस्सलाम वालेकुम। पूरी किताब देखने के लिए हमारे YouTube चैनल सूफी समा की प्लेलिस्ट में जाएं। यहां आपको मुख्तलिफ बुजुर्गों की किताबें मिलेंगी, और जो किताब पूरी ना हुई उस पर काम तेजी से हो रहा है और रेगुलर बेसिस पर अपलोड होती रहती हैं। आपसे गुजारिश है कि आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लें ताकि हमारी आने वाली किताबें आपको मिलती रहें। जज़ाकुल्लाहु खैर।